This is my second session और it's been really good. I feel much better. और अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज सलमान फरोज। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम जी आपको एक पेशेंट से मिलाने वाले हैं। इनका नाम है जी इमरान खालिद साहब। ये क्रिकेटर हैं, PSL की तरफ से ये खेल चुके हैं और आज हम इन्हें जनरल अलाइनमेंट के लिए ये हमारे पास तशरीफ़ लाए हैं।